In the previous class, we had started off with inventories. Inventories ka matlab kya hota hai? Stock. Right, a quick revision of what all portion we covered in the last class. First of all, we understood that inventories are governed by accounting standard 2, jiska naam hai valuation of inventory. Inventory kya hota hai? That will depend upon the nature of the organization, manufacturing, trading or service. Manufacturing organization क्या करता है transport or transfers inputs into output, right? मतलब it changes the form of input and converts it into the output, that is the finished goods, right? तो manufacturing organization में we'll largely have the inventory of raw material, work in progress, finished goods, packing material, stores and spares. In case of a trading organization, they'll have finished goods. Service organization mein some of them does not have inventory. Kisi ke paas stores and spares ya finished goods ka inventory hota hai. Then we understood the definition of inventory. Inventory ko kis tarah se define kara ke it is an asset, right? Held for sale in the ordinary course of business, so they're referring to finished goods. In the process of such sale, or in this process of such sale, matlab kya? Work in progress, production process mein. In the form of material or supplies to be consumed in the process of production or in rendering of services. So they're talking about raw material, packing material, stores and spares. Okay? Then we understood the importance of inventory valuation. Sabse bada kya importance hai? Impact on the profit or loss for the year. Agar inventory overstated hai ya understated hai, to uska kya impact aayega? Humne samjha tha ki closing stock ka direct ya positive relationship hai aur opening stock ka inverse relationship. Matlab agar opening stock overstated, profit understated. Opening stock understated, profit overstated. Closing stock overstated, profit overstated. Closing stock understated, profit understated. Okay? Then we understood that machinery spares jo hote hain, jo ke kisi ek asset ke saath use ho sakte hain, and jiska use kafi irregular hai, usko hum inventory nahi manenge. We'll capitalize it along with the asset जिसमें वो यूज हो सकता है या जिसका पार्ट वो है. ठीक है, फिर वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री का नॉर्म समझा. हमने देखा कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 बोलता है कि इन्वेंट्रीज आर टू बी वैल्यूड एट लोअर ऑफ कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू. फिर कॉस्ट के तीन कंपोनेंट हमने समझे, एक परचेज प्राइस, दूसरा कन्वर्जन कॉस्ट, तीसरा अदर कॉस्ट. परचेज प्राइस में क्या आएगा? द प्राइस ऑफ द गुड्स less any amount of trade discount, add non-refundable taxes, add directly attributable expenses. Sorry, directly attributable expenses kya hote hain? Those expenses which are absolutely necessary to convert, or absolutely necessary to bring the material to our premises. It will include things like carriage invert, freight, loading, unloading, transit insurance, ye sare kharche iske andar aate hai. Then we come to the conversion cost. Conversion cost matlab ke cost of converting raw material into finished goods. Matlab we are largely talking about production expenses, ya jisko hum log bolte hain production overheads. Ye jo overheads hote hain, ye do type ke hote hain. Ek hota hai fixed, dusra hota hai variable. Fixed overhead kaise hote hain? Jinka amounts चेंज नहीं होता है, दे रिमेन फिक्स्ड इरिस्पेक्टिव ऑफ द लेवल ऑफ ऑपरेशंस. वेरिएबल ओवरहेड्स कैसे होते हैं? जो लेवल ऑफ ऑपरेशंस के हिसाब से चेंज होते रहते हैं. फिक्स का एग्जांपल हमने देखा था रेंट, सैलरीज टू परमानेंट एम्प्लॉइज, डेप्रिसिएशन एटसेट्रा. वेर एज मेरे वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स में क्या आएगा? इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसिस, पेमेंट मेड टू कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स, इस टाइप की आइटम वेरिएबल में आएगी. फिर अदर कॉस्ट में हमने क्या देखा था? ऑल दोज कॉस्ट विच आर एब्सोल्युटली नेसेसरी, राइट, टू ब्रिंग द इन्वेंट्री टू इट्स प्रेजेंट लोकेशन एंड कंडीशन, राइट. फिर एक एग्जांपल किया था, उसके बाद हमने स्पेसिफिक एक्सक्लूजन की बात की थी. स्पेसिफिक एक्सक्लूजन मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 स्पेसिफिकली बोलता है कि इनको आप इन्वेंट्री के कॉस्ट में कंसिडर मत करना. क्या क्या आइटम्स थी? टोटल 4.
administrative expenses या overheads, selling and distribution overheads, storage cost and abnormal wastages. ये चार को कभी भी हम inventory के cost में consider नहीं करते हैं. अभी inventory का valuation कैसे करेंगे वो समझना था, because अभी तक क्या समझे, तो determine the cost किसका, total purchases जो हमने किया या total finished goods जो हमने बनाया उसका, but हमें निकालना क्या है, cost of the inventory. तो इसके लिए हमने देखा था कि कुछ cost formulas use करने पड़ते हैं to determine the close cost of the closing stock. अब ये कौन सा cost formula apply करेंगे, किसके ऊपर depend करेगा, based on the nature of the inventory. Inventory को दो parts में हम लोगों ने divide करा था, एक not ordinarily interchangeable, एक ordinarily interchangeable. Not ordinarily interchangeable का हमने क्या example लिया था, these are such type of items when mixed with other similar item does not lose its identity, each item's cost can be specifically identified. सबसे best example क्या लिया था, mobile phone IME number के through, और भी बहुत सारी item जो कोई code number, batch number, item number से track हो सकता है, उसके लिए भी हम उसको not ordinarily interchangeable मानेंगे. यहाँ पे कौन सा method use होता है, specific identification of cost method, because ये उस type की inventory है जिसका cost हम specifically identify कर सकते हैं. Absolutely clear? Then we came to items ordinarily interchangeable. अभी ordinarily interchangeable में हम लोगों ने क्या देखा था, best example इसका sugar. Sugar को drum में डाल देते हैं, अलग-अलग दाम की sugar होती है, mix हो जाती है. अभी एंड में समझो शुगर कुछ बचा हुआ है ईयर एंड पे, कितने वाली है पता चलेगा क्या, नहीं, बिकॉज़ ये तो मिक्स हो गई है ना सारी अलग अलग टाइप की शुगर. अभी हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ कॉस्ट फॉर्मूलाज यूज करने पड़ेंगे, राइट, टू आइडेंटिफाई के किस किस तरह से इसका हम कॉस्ट निकाल सकते हैं. तो देखो कौन कौन से कॉस्ट फॉर्मूलाज हम लोग यूज करेंगे, लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड. लास्ट क्लास में मैंने ब्रीफली आपको बताया था कौन कौन से कॉस्ट फॉर्मूलाज यूज हो सकते हैं यहाँ पे. सो तो जो फॉर्मूलाज यूज होते हैं उसको दो पार्ट में पहले डिवाइड करते हैं, हिस्टोरिकल कॉस्ट मेथड्स है कुछ और कुछ नॉन हिस्टोरिकल कॉस्ट मेथड्स है. हिस्टोरिकल में हम लोगों ने क्या देखा, फीफो, लीफो, सिंपल एवरेज, वेटेड एवरेज. नॉन हिस्टोरिकल में एडजस्टेड सेलिंग प्राइस, इसके ऊपर भी एमसीक्यू आ सकते हैं, कौन सा हिस्टोरिकल है कौन सा नॉन हिस्टोरिकल है. देन वी हैव स्टैंडर्ड कॉस्ट, देन वी हैव latest purchase price, right? So these are the methods which we can use. फिर हमने देखा था क्या सारा हमारे syllabus में है, mostly है, कौन सा नहीं है, standard cost and latest purchase price. तो अभी ये सारे methods हम लोगों को सीखने पड़ेंगे, ये दो methods हमारे अभी के syllabus में नहीं है. अभी सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं विथ एवरेज मेथड, राइट. सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं विथ एवरेज मेथड. एवरेज मेथड दो प्रकार का है, एक सिंपल एवरेज, दूसरा वेटेड एवरेज. Thank you.
ठीक है, वेटेड एवरेज में हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं, एक होता है पीरियोडिक, दूसरा होता है परपेचुअल। अभी देखो ये पीरियोडिक और परपेचुअल भी हमारे थ्योरेटिकल बैकग्राउंड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट अस अंडरस्टैंड यहां पे सबसे पहले कि दोनों मेथड में क्या डिफरेंस होता है, बिकॉज एक सिस्टम है ऑफ इन्वेंटरी रिकॉर्ड्स, राइट। यहाँ पे देखो, कम टू पेज 4.5 ऑन योर स्टडी मटेरियल, ठीक है। यहाँ पे देर आर टू मेथड्स ऑफ कीपिंग द इन्वेंटरी रिकॉर्ड्स, देर आर टू मेथड्स ऑफ कीपिंग द इन्वेंटरी रिकॉर्ड, पेज 4.5। दो मेथड है, एक मेथड का नाम है पीरियोडिक मेथड, दूसरा का नाम है परपेचुअल मेथड। प्रैक्टिकली मेरी बात समझो, किस तरह से मैं इन्वेंटरी के रिकॉर्ड मेंटेन कर सकता हूं दो सिस्टम के अंदर, एक पीरियोडिक दूसरा परपेचुअल। सो इफ आई से कि मेरे को इन्वेंटरी का रिकॉर्ड मेंटेन करना है, तो मैं इन्वेंटरी का रिकॉर्ड कैसे मेंटेन करूंगा? मेरे को अपने रिसीट्स पता होने चाहिए, मेरे को मेरे इश्यूज पता होने चाहिए, मतलब आइदर सेल्स और इश्यू टू प्रोडक्शन, मेरे को मेरा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पता होना चाहिए, मेरे को मेरा क्लोजिंग स्टॉक पता होना चाहिए। इन्वेंटरी में क्या क्या चीज आएगा? ओपनिंग स्टॉक, परचेजेस, कंजम्पशन, क्लोजिंग स्टॉक, इतनी चीज मेरे को पता होनी चाहिए। अभी यहां पे देखो, पीरियोडिक सिस्टम में क्या होता है, और एक फॉर्मूला भी हमें याद होना चाहिए, हाँ, हमेशा ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस कंजम्पशन इज इक्वल टू क्लोजिंग स्टॉक, और उस इक्वेशन को हम किसी भी तरह स्वॉप करके कर सकते हैं, कोई किसी भी चीज को कैलकुलेट। अभी पीरियोडिक सिस्टम में क्या होता है ना, पीरियोडिक सिस्टम में हम डिटेल्ड इन्वेंट्री के मूवमेंट के रिकॉर्ड नहीं बनाते। क्या करते हैं हम अपने परचेज रिकॉर्ड करते हैं, हम अपना सेल्स रिकॉर्ड या इश्यूज रिकॉर्ड करते हैं अलग से, और हमें अपना ओपनिंग स्टॉक पता होता है। हम मंथ एंड या ईयर एंड पे बेस्ड ऑन दी फ्रीक्वेंसी हम एक फिजिकल स्टॉक काउंट कर लेते हैं। फिजिकल स्टॉक काउंट करने से हमें क्या पता चल जाएगा कि हमारे पास कितनी फिजिकल क्वांटिटी है एट द एंड ऑफ द ईयर और एट द एंड ऑफ द मंथ। ये एक्टिविटी कोई वीकली भी कर सकता है, मंथली भी कर सकता है, क्वार्टरली भी कर सकता है, बेस्ड ऑन वॉल्यूम ऑफ ऑपरेशन। ये लोग क्या करते हैं, परचेज रिकॉर्ड हम करते रहते हैं, सेल्स रिकॉर्ड हम करते रहते हैं या इश्यूज रिकॉर्ड करते रहते हैं, ओपनिंग स्टॉक पता होता है ऑलरेडी, और क्लोजिंग स्टॉक को हम काउंट कर लेते हैं, फिजिकल काउंट करते हैं वेयरहाउस में, और वहां से क्लोजिंग स्टॉक की क्वांटिटी और वैल्यू डिटरमाइन करते हैं। अभी हमारे पास मिसिंग क्या है, मिसिंग क्या है हमारे पास? ओपनिंग स्टॉक है, परचेजेस है, इश्यूज है, क्लोजिंग स्टॉक है, कंजम्पशन। क्या नहीं हमें पता है? कंजम्पशन। तो हम क्या करते हैं, ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस इश्यूज माइनस क्लोजिंग स्टॉक और वॉट एवर वी पुट इट इनटू द फॉर्मूला एंड वी डिराइव आवर कंजम्पशन। हम कंजम्पशन उस तरह से डिराइव कर लेते हैं। I clear about this? So, ये consumption is usually calculated as a balancing figure under this system. क्या ये अच्छा system है? Simple है ना, कोई record maintain नहीं करता है, purchase record कर रहे हैं हम, issues record कर रहे हैं, opening stock पता है, closing stock को count कर लिया last में, closing stock पता चल गया, consumption is our balancing figure, right? Because we know opening stock plus purchases माइनस कंजम्पशन इज इक्वल टू क्लोजिंग स्टॉक। तो कंजम्पशन को इस साइड ले गए और क्लोजिंग स्टॉक को इस साइड लगे, तो ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक इज इक्वल टू कंजम्पशन। अच्छा सिस्टम है क्या? नहीं, काउंट करेंगे हर बार। इट्स अ सिस्टम विच सम पीपल फॉलो। इस सिस्टम में देखो कुछ डेफिशिएंसीज है। क्या हम कंटिन्यूस बेसिस पे अपना स्टॉक रिकॉर्ड्स मेंटेन नहीं कर रहे? सेकंड, समझो कि हम लोग कंजम्पशन किस तरह से निकालते हैं।
हम लोग क्लोजिंग स्टॉक निकालते हैं, ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक इज इक्वल टू कंजम्पशन। समझो मेरा एक एम्प्लॉई है जो 100 यूनिट्स मेरे लेकर चला गया अपने घर, क्या कर लिया उसने, 100 यूनिट लेकर अपने घर चला गया। मैंने इन्वेंट्री काउंट की, ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक करके कंजम्पशन निकाल लिया। क्या मेरे को पता चलेगा कि 100 यूनिट गड़बड़ी हुई थी, कि 100 यूनिट्स मेरे गायब हो गए थे? नहीं। क्यों? क्योंकि कंजम्पशन तो बैलेंसिंग फिगर निकल रहा है, कहीं से चेक करने का कोई प्रोविजन ही नहीं है। सो ये सबसे बड़ी डेफिशिएंसी है इस सिस्टम की। ये सिस्टम सिंपल है, परचेज के रिकॉर्ड रखो, इश्यूज के रिकॉर्ड रखो, ओपनिंग स्टॉक तो ऑब्वियसली पता होएगा, क्लोजिंग स्टॉक को काउंट कर लो और कंजम्पशन निकाल लो। कोई रिकॉर्ड रखने की इस तरह से जरूरत ही नहीं है। बट सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि यहाँ पे मेरे को स्टॉक काउंट करते रहना पड़ेगा, और अगर कोई लीकेज या कोई अगर इस तरह का लॉस या कुछ ऐसे थेफ्ट हो रहा है तो उसके बारे में पता नहीं चलेगा। परपेचुअल सिस्टम जो है उसमें हम क्या करते हैं, उसमें हम कंटिन्यूस बेसिस पे इन्वेंट्री के मूवमेंट्स रिकॉर्ड करते हैं। क्या? कंटिन्यूस बेसिस पे इन्वेंट्री के रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। हम एक लेजर मेंटेन करते हैं जिसका नाम होता है स्टोर्स लेजर। इस स्टोर्स लेजर में हम ओपनिंग क्वांटिटी एंड वैल्यू, रिसीट्स, इशूड सब कुछ मेंटेन करते हैं। तो इस सिस्टम में क्या होगा, रिकॉर्ड में ओपनिंग स्टॉक है, जैसे ही कुछ रिसीव करेंगे, कुछ परचेज करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, जैसे ही कोई इशू करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। तो कंटिन्यूस बेसिस पे क्या क्लोजिंग स्टॉक की मेरे को डिटेल्स मिलती रहेगी? यस, बिकॉज ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस इश्यूज इज इक्वल टू क्लोजिंग स्टॉक। तो हमेशा मेरे पास मेरे क्लोजिंग स्टॉक का नंबर और वैल्यू रहेगा। तो मैं क्या कर सकता हूं, पीरियोडिक बेसिस पे मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट मतलब मेरे स्टोर्स लेजर में क्लोजिंग स्टॉक का डिटेल है। जिस दिन को मेरे को स्टॉक काउंट करना है उस दिन तक मैं स्टोर लेजर ड्रॉ करूंगा और उसके हिसाब से मैं अपने गोडाउन में फिजिकल काउंट करूंगा। तो जो मेरे स्टोर लेजर में क्वांटिटी है वही एक्चुअल क्वांटिटी होनी चाहिए। अगर दोनों में डिफरेंस है तो क्या पता चल जाएगा, पता चल जाएगा। समझो यहाँ पे स्टोर लेजर में 2000 यूनिट्स है, गोडाउन में 1900 यूनिट है, तो कितने का डिफरेंस आया, 100। पता चलेगा कि कोई लेकर गया है। यस, सो परपेचुअल सिस्टम रिक्वायर्स मोर एफर्ट बट इट इज अ फुल प्रूफ सिस्टम, राइट? जहां पे आपको आपका ओपनिंग, परचेज, इश्यूज, कंजम्पशन एंड क्लोजिंग स्टॉक सब कुछ पता रहता है और आप बेटर कंट्रोल मेंटेन कर सकते हो ऑन योर इन्वेंट्री। आई क्लियर अबाउट इट? तो ये पॉइंट्स एक बार रीड कर लेना, जो कॉन्सेप्ट मैंने दिया है याद रखना। एब्सोल्युटली क्लियर? तो यहां पे एवरेज मेथड के अंदर दो सिस्टम है, एक सिंपल एवरेज, दूसरा वेटेड एवरेज और परपेचुअल रिकॉर्ड्स। अभी देखो सिंपल एवरेज का हम पहले समझते हैं। सिंपल एवरेज मेथड में देखो हम किस तरह से वर्क करते हैं। सिंपल एवरेज कॉस्ट पर यूनिट इज इक्वल टू समेशन ऑफ रेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेट्स। सिंपल एवरेज कॉस्ट पर यूनिट इज समेशन ऑफ रेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेट्स। तो एक एग्जांपल करते हैं, उससे हमें पता चलेगा कि इसका किस तरह से कंप्यूटेशन होता है, राइट? सो लेट्स डू एन एग्जांपल। समझो यहां पे मेरे को दिया है यूनिट्स और यहां पे दिया है रेट्स, 1000 यूनिट्स 5 रुपीस, 500 यूनिट्स 7 रुपीस, 200 यूनिट्स एट 10 रुपीस। ये है मेरा परचेजेस, राइट? टोटल कितने यूनिट्स मैंने खरीदे, 1700। यहां पे इंफॉर्मेशन दिया है सोल्ड 700 यूनिट्स, सोल्ड कितना, 700 यूनिट्स। हमें क्या निकालना है, वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री एज पर सिंपल एवरेज मेथड। तो यहां पे देखो क्लोजिंग स्टॉक मेरा कितना हो जाएगा,
खरीदा कितना 1700, बेच कितना दिया 700, तो अभी स्टॉक कितना पड़ा हुआ है हमारे पास 1000 यूनिट्स। अभी इन 1000 यूनिट्स का मेरे को वैल्यू निकालना है, तो सबसे पहले मैं क्या निकालूंगा, मैं निकालूंगा सिंपल एवरेज रेट। सिंपल एवरेज रेट किस तरह से निकलेगा, समेशन ऑफ रेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेट्स। तो रेट्स कौन कौन से हैं यहाँ पे, 5 + 7 + 10 डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेट्स इज 3, तो मेरा कितना आ रहा है आंसर यहाँ पे 7.33 पर यूनिट, राइट, 7.33 पर यूनिट। क्या किया, सारे रेट्स को टोटल कर लिया और नंबर ऑफ रेट्स जितने थे उससे उसको डिवाइड कर दिया। अभी वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक इज इक्वल टू कितने यूनिट्स है, 1000, व्हाट इज द रेट पर यूनिट 7.33, तो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना हो जाएगा 7330। एब्सोल्युटली क्लियर अबाउट दिस, सिंपल एवरेज मेथड इज वेरी सिंपल, राइट। सो क्या फॉर्मूला है, समेशन ऑफ रेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेट्स। क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कैसे निकलेगा, क्लोजिंग स्टॉक यूनिट्स इनटू द रेट पर यूनिट, एब्सोल्युटली क्लियर। अभी नेक्स्ट मेथड पे चलते हैं, दैट इज वेटेड एवरेज मेथड, वेटेड एवरेज पीरियोडिक, ठीक है, एवरीवन क्लियर विद दिस, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट मेथड। राइट, इसका फॉर्मूला क्या है, वेटेज एवरेज रेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, समेशन ऑफ क्वांटिटी इनटू रेट डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ क्वांटिटी, राइट, समेशन ऑफ क्वांटिटी इनटू रेट डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ क्वांटिटी। तो जो लास्ट एग्जांपल लिया था वही एग्जांपल वापस लेके वर्कआउट करते हैं। वहां पे यूनिट्स कितने थे, 1500 and 200, टोटल 1700 यूनिट्स थे, रेट क्या था वहां पे 5, 7 and 10, ठीक है। सो यहाँ पे देखो इस मेथड के अंदर मेरे को क्या फॉर्मूला यूज करना है, समेशन ऑफ क्वांटिटी इनटू रेट, तो इसको यूजली वी कॉल इट एज प्रोडक्ट, दैट इज क्वांटिटी इनटू रेट। सो यहाँ पे क्वांटिटी इनटू रेट करेंगे, सो दैट विल बी 5000, 3500 and 2000, सो दिस वर्क्स आउट टू 10500। तो समेशन ऑफ क्वांटिटी है हमारे पास, समेशन ऑफ क्वांटिटी इनटू रेट भी है, तो अभी क्या करेंगे, वेटेड एवरेज रेट इज इक्वल टू 10,500 डिवाइडेड बाय 1700, रेट पर यूनिट कितना आ रहा है 6.18, राउंड ऑफ कर दो पर यूनिट, राइट, 6.18 पर यूनिट। सो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कैसे निकलेगा, थाउजेंड 1700 यूनिट्स थे और उसमें से 700 हमने बेच दिए थे ना, सो क्लोजिंग स्टॉक यूनिट्स कितने हैं 1000, सो ये क्लोजिंग स्टॉक है,
value of closing stock. This will be 1000 into 6.18. 1000 into 6.18. So this comes to 6180. Absolutely clear? Now we'll look at the system जहाँ पे we'll अगर चाहे यहाँ पे आपको अगर बोले कि cost of goods sold निकालो तो कैसे निकालोगे? Under this if they tell you to calculate cost of goods sold कैसे निकालोगे? We know that opening stock plus purchase minus COGS is equal to closing stock or COGS is equal to opening stock plus purchase minus closing stock. So यहाँ पे opening stock is nil, purchase कितने का किया है हमने total 10,500. Purchase कितने का किया है? देखो ना, units into rate, units into rate. So this is our total purchase. Closing stock की value कितनी निकली हमारी? 6180. तो cost of goods sold कितना निकलेगा? 10,500 minus 6180, which is 4320. तो please be aware of this formula. Very important. Opening stock plus purchase minus COGS is equal to closing stock. Done. अभी इसके बाद हम लोग करेंगे कौन सा? वेटेड एवरेज अंडर परपेचुअल सिस्टम. परपेचुअल सिस्टम में हम क्या करते हैं? वी मेंटेन अंडर द परपेचुअल सिस्टम वी मेंटेन अ लेजर. जिस लेजर का नाम क्या है? स्टोर्स लेजर. सो देखो इसको किस तरह से हम लोग यूज करते हैं. एवरीवन डन विद दिस, राइट? एवरीवन डन विद दिस. सो देखो स्टोर्स लेजर्स का जो परपेचुअल सिस्टम है किस तरह से हम यूज करते हैं. लेट अस फर्स्ट राइट एन एग्जांपल. राइट? सो देखो हम लोगों को यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है, फिर हम लोगों को यहाँ पे परचेज का इंफॉर्मेशन दिया है और हमें इश्यूज का इंफॉर्मेशन भी दिया है. अभी हमें परपेचुअल सिस्टम के अंदर इसका वैल्यू निकालना है कि कितने का क्लोजिंग स्टॉक होगा. तो यहाँ पे वील से स्टोर्स
लेजर और हम लोग यहाँ पे स्टोर्स लेजर बनाते हैं. यहाँ पे स्टोर्स लेजर में देयर बी अ डेट कॉलम, देयर बी अ रिसीट कॉलम, देयर बी अ इश्यूज कॉलम एंड देयर बी अ बैलेंस कॉलम. ठीक है, रिसीट कॉलम के अंदर आएगा क्वांटिटी, रेट, अमाउंट. इश्यूज के अंदर भी क्वांटिटी, रेट, अमाउंट. बैलेंस के अंदर भी क्वांटिटी, रेट, अमाउंट. राइट, दिस इज हाउ आवर स्टोर्स लेजर्स विल लुक लाइक. राइट, दिस इज हाउ आवर स्टोर्स लेजर विल लुक लाइक. दो हमें एग्जाम में पूरा स्टोर्स लेजर तो बनाना नहीं है, बट इसके हेल्प के थ्रू हमें रेट डिटरमाइन या क्लोजिंग स्टॉक डिटरमाइन करना पड़ेगा. ठीक है, सो मे बी यू विल डू इट वेरी क्विकली इन द एग्जाम, मे बी नॉट इन द फॉर्मेट ऑल्सो. फटाफट जैसे आपका आंसर निकल जाए वैसे करेंगे, वो एमसीक्यू क्वेश्चंस करेंगे तो वी विल टेक केयर ऑफ दिस. बट एक बार पहले समझ लेते हैं कि स्टोर्स लेजर्स किस तरह से बनता है. ठीक है, सबसे पहले देखो इस स्टोर्स लेजर में हम क्या करेंगे. हम लिखेंगे 1 अप्रैल 2017, कितना क्वांटिटी ओपनिंग था हमारे पास, 3000 यूनिट्स एट द रेट 10. मतलब कितने का था स्टॉक हमारे पास, 30,000 का स्टॉक हमारे पास था. आर यू क्लियर अबाउट दिस? 3000 यूनिट्स, द रेट इज 10, सो 3000 यूनिट्स, रेट इज 10. ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ओपनिंग स्टॉक. इसके बाद हमने क्या किया, ऑन 2nd April 2017, we purchased 1000 units at what rate? 12 per unit. So, हमारा total value of purchase कितना हो गया? 12,000. कितना हो गया? 12,000. So, अभी देखो ध्यान से देखना ये. क्या करेंगे हम? अभी हमारे पास कितना stock है? 2nd को day end पे कितना stock है हमारे पास? 3000 ओपनिंग था और कितना खरीदा, 1000. कितना स्टॉक है, 4000. कितनी टोटल वैल्यू है स्टॉक की, 30,000 का ओपनिंग था और 12,000 का खरीदा, कितना, 42,000 का स्टॉक अभी हमारे पास है. सो इसका एवरेज वैल्यू कितना आ गया, 10.5. तो हमेशा इसी तरह वेटेड एवरेज में हम कैलकुलेशन करेंगे. किस तरह से होगा, पहले क्लोजिंग स्टॉक क्वांटिटी लिख देंगे, फिर क्लोजिंग स्टॉक वैल्यू लिख देंगे, उसके बाद क्वांटिटी वैल्यू डिवाइडेड बाय क्वांटिटी विल गेट द वेटेड एवरेज रेट. इसको क्या बोलेंगे, वेटेड एवरेज रेट. एब्सोल्युटली क्लियर अबाउट दिस? कैसे निकाला हमने इसको, दिस वॉज कैलकुलेटेड एज 42,000 डिवाइडेड बाय 4,000. ठीक है, अभी नेक्स्ट डेट को क्या हो रहा है, देखो, रीड द नेक्स्ट ट्रांजैक्शन. इशू कितना यूनिट्स, कितने रेट पे दिया नहीं है, कभी भी इश्यूज के अगेंस्ट रेट नहीं देंगे. इशू किस पे होगा, लास्ट अवेलेबल रेट. इशू किस पे होगा, लास्ट अवेलेबल रेट. कौन सा लास्ट अवेलेबल रेट है, 10.5. तो यहां पे वील से 5th April 2017, हाउ मच इज द क्वांटिटी दैट वी आर इशूइंग, 1000. कितना रेट, 10.5. सो 1000 इंटू 10.5 कितना आ गया, 10,500. अभी ये इशू करने के बाद स्टॉक कितना बचा, 4000 माइनस 1000. 4000 का स्टॉक था, उसमें से 1000 का इश्यू कर दिया, बचा कितना, 3000. कितने वैल्यू का स्टॉक बचा, 31,500. कैसे निकला, 42,000 माइनस 10,500. रेट कितना आ रहा है, 10.5. देखो जब भी इश्यू होगा ना, कभी भी रेट चेंज नहीं होगा. रेट कब चेंज होगा, जब रिसीप्ट होगा, जब परचेज होगा तब. क्योंकि हमने इशू भी तो 10.5 में किया ना, तो क्लोजिंग स्टॉक ऑब्वियसली मैथमेटिकली 10.5 ही रहेगा, ये रेट चेंज
नहीं होगा. एब्सोल्युटली क्लियर. इसके बाद क्या कर रहे हैं हम बताओ, फिर परचेज कर रहे हैं. कौन से डेट को? 10th April 2017. कितना परचेज कर रहे हैं? 2000 यूनिट्स. कितना रेट है? 15. कितने का टोटल माल? 30,000. आर यू क्लियर अबाउट दिस? 2000 यूनिट्स परचेज एट द रेट 15, कितना हो गया? 30,000. सो अभी देखो क्या करेंगे. कितने का स्टॉक था हमारे पास? 3000. कितना और खरीद लिया? 2000. कितना स्टॉक हो गया? 5000. आर यू क्लियर अबाउट इट? अभी कितना स्टॉक है? 3 + 2 = 5. कितने का स्टॉक था? 31,500. कितने का और खरीदा? 30. कितना हो गया हमारे पास अभी? 61,500. रेट कैसे निकालेंगे? 61,500 डिवाइडेड बाय 5000. 61,500 डिवाइडेड बाय 5000 कितना निकला? 12.30. समझ में आ रहा है ना? क्या करना है? ध्यान रखना, क्वांटिटी को क्वांटिटी के साथ ऐड करो या लेस करो, वैल्यू को वैल्यू के साथ ऐड करो या लेस करो. जब परचेज करेंगे तो क्वांटिटी से साथ क्वांटिटी ऐड होगा, वैल्यू के साथ वैल्यू ऐड होगा. वैल्यू डिवाइडेड बाय क्वांटिटी वील गेट अ रेट. जब भी इशू होगा क्वांटिटी में से क्वांटिटी इशूड लेस होगा, वैल्यू में से कितना वैल्यू का माल इशू किया है वो लेस होगा, बैलेंस मेरे को फिर बैलेंस क्वांटिटी मिल जाएगा. अभी नेक्स्ट क्या कर रहे हैं? इशू. कितना इशू कर रहे हैं? 500 यूनिट्स. तो 12th अप्रैल इशू क्वांटिटी 500. रेट कितना यूज करेंगे? 12.30. सो 500 इंटू 12.3 कितना आया? 6150. क्लोजिंग क्वांटिटी कितना बचा? 4500. कितने का? 61,500 माइनस 6150 55,350. व्हाट विल बी द रेट? 12.30. ठीक है. अभी वापस इश्यू करेंगे किस डेट को? 15th April 17. कितना इशू किया हमने? 1000 यूनिट्स. कितने रेट पे? 12.30. 12,300. क्लोजिंग क्वांटिटी कितना? 3500. वैल्यू कितना? 55,350 माइनस 12,300. कितना है? 4,305.0 डिवाइडेड बाई 3500. वॉट इज द रेट? 12.30. तो मैंने बताया है ना, इशू करेंगे तब रेट चेंज नहीं होगा. इशू करेंगे तब रेट चेंज नहीं होगा. फिर क्या कर रहे हैं? परचेज किस दिन को? 20th April 17. कितने यूनिट्स परचेज किए? 3000 यूनिट्स. व्हाट इज द रेट? 20. कितना आ जाएगा ये? 60,000. राइट, कितना आ गया? 60,000. अभी 60,000 है ये, तो क्लोजिंग क्वांटिटी कितना हो गया? 6500. 3500 प्लस 3000. अभी 43 कितना था? 43,050 प्लस 60,103,050 डिवाइडेड बाय 6500. व्हाट इज आवर वेटेड एवरेज रेट? 15.85. सो ये क्या हो गया? ये हमारा क्लोजिंग स्टॉक का क्वांटिटी और ये क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू. व्हाट इज दिस? क्लोजिंग स्टॉक, वैल्यू एंड क्वांटिटी बोथ. अभी देखो हम क्या करते हैं ना, इन दोनों कॉलम को ऐड करेंगे. इसको ऐड करने की जरूरत नहीं, बिकॉज ये तो बैलेंस कॉलम है ना. तो ये बताता है 6500 इज द क्लोजिंग स्टॉक, 103,050 इज आवर वैल्यू. अभी इसको ऐड करेंगे, क्या मिल रहा है? 6000 यूनिट्स खरीदे, टोटल परचेज प्राइस कितना है हमारा? 102,000. ठीक है. इशू इसमें से कितना कर दिया?
2500, 10,500 plus 6150 plus 12,300. कितने का इशू कर दिया हमने? 28950. राइट, 28950. अभी देखो ये वाला जो है ना, ये क्या रिप्रेजेंट करता है कॉलम? परचेस. ये कॉलम क्या रिप्रेजेंट करता है? COGS, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड. और इसको एक अलग तरीके से प्रूव भी कर सकते हैं. COGS का क्या फॉर्मूला था? ओपनिंग प्लस परचेज माइनस क्लोजिंग. ओपनिंग स्टॉक का वैल्यू कितना था क्वेश्चन में? 30,000. परचेज कितना किया? 1,02,000. क्लोजिंग स्टॉक कितने का है? 103,050. राइट, सो 30,000 प्लस 102,000 माइनस 103,050, कितना आंसर आया? 28950, विच मैचेस टू दिस. एब्सोल्युटली क्लियर किस तरह से स्टोर्स लेजर मेंटेन हो रहा है? एक बार प्लीज ये सब वापस प्रैक्टिस कर लेना, बहुत इजी है. बस खाली एक बार हाथ बैठ जाएगा तो फटाफट काम हो जाएगा अपना. क्लियर? Done everyone. So let's move on to the next method. We'll do next first in, first out. Right, next अभी क्या? हाँ, डन एवरीवन. अभी नेक्स्ट मेथड में चलते हैं, ठीक है, जिसका नाम है फीफो. फीफो का मतलब क्या? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. देखो ये मेथड का लॉजिक क्या है. ये बोलता है जो हम पहले खरीदते वो हम पहले बेच देंगे या पहले इशू कर देंगे. राइट, मटेरियल विच हैव बीन परचेस्ड फर्स्ट विल बी इशूड फर्स्ट. ध्यान से सुनो, मटेरियल विच इज परचेज फर्स्ट विल बी इशूड फर्स्ट. तो हमारे क्लोजिंग स्टॉक में क्या रहेगा? जो बाद में खरीदा है वो. अगर इंग्लिश में बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? लेटेस्ट परचेजेस. सो अगर ऐसा एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाता है आपको कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मेथड में क्लोजिंग स्टॉक क्या कंप्राइज करता है, क्या बोलेंगे? लेटेस्ट परचेजेस. क्या जो बाद में खरीदा है वो स्टॉक में रहेगा, जो पहले खरीदा है उसको पहले इशू कर दिया, बिकॉज मेथड का नाम क्या है? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. राइट, सो यहां पे लिखो मटेरियल परचेस्ड फर्स्ट इज issued or consumed first. Right, material purchased first is issued or consumed first. Therefore, closing stock comprises of लेटेस्ट परचेजेस. ठीक है, देयरफॉर क्लोजिंग स्टॉक कॉम्प्राइजेस ऑफ लेटेस्ट
purchases. जो सबसे बाद में खरीदा है वो हमारे क्लोजिंग स्टॉक में रह जाएगा, राइट? जो बाद में खरीदा है वो हमारे क्लोजिंग स्टॉक में रह जाएगा. आर यू क्लियर अबाउट दिस? अभी एक एग्जांपल करते हैं. देखो ये स्टोर्स लेजर के थ्रू भी कर सकते हैं, और इसको और एक मेथड, अगर कोई छोटा क्वेश्चन आता है तो और एक मेथड से भी कर सकते हैं. देखो कैसे करते हैं इसको. यहाँ पे अगर डेट वाइज इशू दिया है ना, तब तो स्टोर लेजर बनाना पड़ेगा. अगर डेट वाइज इशू नहीं दिया है, बोला ड्यूरिंग दी मंथ इतना इशू किया है, तो जो मैं मेथड करा रहा हूं अभी उससे होएगा. अगर डेट वाइज इशू दिया है तो उसको स्टोर लेजर करके हम लोग समझेंगे, राइट? सो यहाँ पे देखो, अगर एक एग्जाम्पल करे के समझ लो 1/4/2017 को ओपनिंग स्टॉक था हमारे पास 1000 यूनिट्स एट द रेट ₹10 पर यूनिट. फिर 5/4/2017 को हमने परचेज किया 2000 यूनिट्स एट द रेट ₹12 पर यूनिट. फिर 10/4/2017 को हमने परचेज किया लेट्स से 1500 यूनिट्स एट द रेट ₹15 पर यूनिट. एंड देन फाइनली 15/4/2017 को हमने परचेज किया लेट्स से 500 यूनिट्स एट द रेट ₹20 पर यूनिट. ठीक है, फिर कंज्यूम्ड, ये लोग बोल रहे हैं कि हमने कंज्यूम किया 2500 यूनिट्स. कितना कंज्यूम किया? 2500 यूनिट्स हमने कंज्यूम कर लिया. आर यू क्लियर अबाउट दिस? सो देखो, अगर 2500 यूनिट्स हमने कंज्यूम किया, हमारा मेथड क्या है? FIFO, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. तो कौन सा लॉट कंज्यूम हो गया और कौन से लॉट में से माल बचा हुआ है? हमारे पास कितना माल बचा होगा बताओ मेरे को. कंज्यूम देखो, हमने परचेज कितना किया? 5000. उसमें से कंज्यूम कितना हो गया? 2500. तो क्लोजिंग स्टॉक कितना है? 2500. क्लोजिंग स्टॉक कितना है? 2500. सो ये क्लोजिंग स्टॉक में कंज्यूम पहले क्या हुआ होगा? पहले पुराना माल चला गया होगा. बचा क्या होगा? नया बचा होगा. जो सबसे लास्ट खरीदा है वो बचा होगा. तो क्या बचा होगा? ये 500 यूनिट बचे होंगे. हाँ, ये 500 यूनिट बचे होंगे. ये 1500 यूनिट बचे हैं. हाँ, बिकॉज टोटल स्टॉक कितना है हमारा क्लोजिंग? 2500. तो क्या ये 1500 भी बचे हैं? हाँ, बिकॉज दिस इज आवर लेटेस्ट परचेजेस. तो अभी इन दोनों को मिला के कितना हो गया? 2000. हमारा स्टॉक कितना है? 2500. तो इस वाले लॉट में से कितना बचा है? 500. डज एवरीबडी अंडरस्टैंड दिस? वापस बोल रहा हूँ, देखो हमने टोटल 1000, 2000, 1500, 500 टोटल कितना खरीदा? 5000. कितना कंज्यूम कर लिया? 2500, राइट? सो बचा कितना? 2500. ये किसमें से बचेगा? लेटेस्ट परचेज. तो हम लोग बैक जाएंगे, राइट? लेटेस्ट परचेज बचा है ना, तो बोलेंगे देखो 2500 बचा है, मतलब ये 500 बचा हुआ है हमारे पास. ये 1500 भी बचा हुआ है, बिकॉज टोटल माल कितना है? 2500. ये दोनों का टोटल कितना हो गया? 2000. अभी और कितने का शॉर्टफॉल? 500. तो इसमें से कितना गया? इसमें से मेरा 500 बच गया. इसमें से कितना बच गया? 500. तो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा? 500 एट द रेट 20 बचा है,
1500 at the rate 15 बचा है and 500 at the rate 12 बचा है. This will give me the value of closing stock. समझ में आया? Absolutely clear. So 500 into 20 is 10,000. 1500 into 15 is 22. 500 into 12 is 6,000. Total कितना हो गया? चलो यार एक आपके बुद्धि की टेस्ट करते हैं. 30 seconds के अंदर, नहीं 30 नहीं, 40. 40 सेकेंड्स के अंदर मेरे को कंजम्पशन का वैल्यू बताओ. 40 सेकेंड्स के अंदर मेरे को कंजम्पशन का वैल्यू कौन बता सकता है? लेट अस सी. योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. फोर्टी सेकेंड्स के ऊपर वालों भी तो बता दो कैसे निकाला. हाँ देखो सिंपल है बहुत. 2500 कंज्यूम हुआ और 2500 क्लोजिंग स्टॉक. तो ये जो 2500 कंज्यूम हुआ होगा किसमें से हुआ होगा? अर्लीएस्ट परचेजेस. 2500 कहां से परचेज हुआ होगा? अर्लीएस्ट परचेजेस. तो क्या क्या कंज्यूम हो गया? ये 1000 कंज्यूम हो गया. यस ये 1000 कंज्यूम हो गया. टोटल कंज्यूम कितना हुआ है? 2500. तो ये 2000 में से कितना कंज्यूम हुआ? 1500. ये 2000 में से कंज्यूम हुआ. सो 1000 प्लस 1500 कितना हो गया? 2500. कंजम्पशन का वैल्यू कैसे निकलेगा? देखो 1000 यूनिट हमने कंज्यूम किए कितने वाले? 10 वाले. 1500 यूनिट कंज्यूम किए कितने वाले? 12 वाले. सो दिस इज 10,000 एंड दिस इज 18,000. टोटल कितना? 28,000. आर यू क्लियर अबाउट इट? तो दोनों चीज कर सकते, क्लोजिंग स्टॉक भी करना है तो कर सकते और कितना कंजम्पशन हुआ वो भी कर सकते. कंज्यूम क्या होगा? पहले वाला. क्लोजिंग में क्या पड़ा है? लास्ट वाला. आर यू क्लियर अबाउट दिस? अगर क्लोजिंग करना है तो नीचे से ऊपर जाएंगे और अगर मेरे को कंजम्पशन निकालना है तो ऊपर से नीचे आएंगे. एब्सोल्युटली क्लियर अबाउट दिस? 100% श्योर. लेट्स गो टू द नेक्स्ट मेथड. अभी वो स्टोर्स लेजर वाला करेंगे. पहले फीफो और लीफो दोनों समझ लेते हैं फिर दोनों के स्टोर्स लेजर बनाएंगे. ठीक है. Everyone done with this, right? So let's come to the next method, which is LIFO. देखो एक चीज मैं नोट भी करा दूंगा. ठीक है. हमारा जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 है ना वो हमें बोलता है या तो वेटेड एवरेज यूज करो या तो फीफो यूज करो. क्या बोलता है? या तो वेटेड एवरेज यूज करो या तो फीफो यूज करो. तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है विच मेथड इज परमिटेड बाय एएस 2, क्या बोलोगे? वेटेड एवरेज और फीफो. दोनों यूज, मतलब दोनों में से एक यूज कर सकते. You have been given an option. Clear? मैं note करा दूंगा, don't worry, because ये भी probable MCU question हो सकता है. अभी देखो LIFO का मतलब क्या? Last in, first out. LIFO का मतलब last in. जो सबसे last खरीदेंगे उसको सबसे पहले issue कर देंगे. तो stock में क्या रहेगा? Earliest purchases. Stock में क्या रहेगा? Earliest purchases. Stock में क्या रहेगा? Earliest purchases. So इसको लिखते हैं एक बार.
materials purchased last are issued first. क्या बोलता है ये method? Material purchased last are issued first. Therefore, closing stock comprises of therefore closing stock comprises of oldest or the earliest purchases. Are you clear about it? Therefore closing stock comprises of the oldest or the earliest purchases. Absolutely clear about it? LIFO matlab last in first out. So jo last kharidenge usko pehle issue kar denge. So same example lete hain aur dekhte hain us method ke andar kis tarah se valuation hoga. So 1/4/2017 opening stock 1000 units at the rate rupees 10 per unit. 5/4/2017 purchase 2000 units at the rate rupees 12 per unit. 10/4/2017 purchase 1500 units at the rate rupees 15 per unit and 15/4/2017 purchase 500 units at the rate rupees 20 per unit. Consumption 2500 unit. Kharida kitna hai? 5000 units. Abhi kaun sa method follow kar rahe hain? LIFO. Last in, first out. To inventory mein kya bacha rahega? Ekdam pehle wala. Oldest purchases. To kya ye 1000 rahega inventory mein? Yes, ye 1000 inventory mein rahega. So yahan pe 1000 into 10. अभी इसके बाद कौन सा है? 2000. मतलब 2000 में से कितना बचेगा? 1500. बिकॉज़ हमारा क्लोजिंग इन्वेंटरी कितना है? 25. क्लोजिंग स्टॉक कितना निकलेगा? क्लोजिंग स्टॉक विल बी 5000 माइनस 2500. दैट इज 2500 यूनिट्स. तो ये वाला जो 2000 है इसमें से कितना बचेगा? 1500 एट द रेट 12. 1500 at the rate 12. So, ये कितना हुआ? 10,000. And how much does it work out to? 18,000. What is the value of inventory? यार ये तो बहुत बड़ा coincidence हो गया. Usually दोनों method के अंदर inventory का value is not same. But इस method में prices were quoted in such a way के इन्वेंट्री का वैल्यू नहीं नहीं डिफरेंस है ना. सॉरी देयर इज अ डिफरेंस. 28 वहां पे कंजम्पशन आया था. दैट इज व्हाई आई गॉट कंफ्यूज. तो फीफो के अंदर व्हाट वाज द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री? 38500. लीफो के अंदर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री? 28000. सिग्निफिकेंट डिफरेंस. दोनों मेथड समझ में आया? कंजम्पशन का वैल्यू बताओ इस मेथड के अंदर. सो बेसिकली व्हाट यू हैव टू डू, यहां से 500 कंज्यूम हो गया, यहां से 1500 कंज्यूम हो गया और ये वाला 500 कंज्यूम हो गया. टोटल 2500 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पता चल जाएगा. आर यू क्लियर अबाउट दिस? अभी देखो एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है. क्या क्वेश्चन आता है बहुत बार? Under inflationary condition, which method will give us the higher value of closing stock? LIFO.
अंडर इन्फ्लेशनरी कंडीशन, वापस बोलता हूँ, अंडर इन्फ्लेशनरी कंडीशन विच मेथड विल गिव अस अ हायर वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक. देखो इन्फ्लेशनरी कंडीशन में क्या होता है, प्राइस कीप्स ऑन राइजिंग, मतलब जैसे जैसे हम खरीदते हैं ज्यादा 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 दाम में हमको खरीदना पड़ता है, दैट इज नोन एज इन्फ्लेशनरी कंडीशन. फीफो में क्या होता है, जो पुराना खरीदा उसको यूज कर लेते हैं, बचा क्या, नया, नया का दाम क्या है ज्यादा, नया का दाम क्या है ज्यादा. लीफो में क्या होता है, जो लास्ट खरीदा उसको पहले इशू कर दिया. स्टॉक में क्या पड़ा हुआ है, पुराना माल, वो किसके दाम में होगा, कम दाम में एज कंपेयर टू द लेटेस्ट परचेज. राइट, एब्सोल्युटली क्लियर, लिखो. Under inflationary condition, closing stock value is higher under FIFO method, right? Closing stock value is higher under FIFO method. Inflationary condition मतलब rising prices. कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड क्या होगा, हायर कब होगा, हायर अंदर लीफो. वाई, बिकॉज लेटेस्ट परचेजेस को हम कंज्यूम कर लेते हैं ना, तो ज्यादा दाम वाले माल को हम लोग यूज कर लेते हैं, ज्यादा दाम वाले माल को हम लोग यूज कर लेते हैं. Are you clear about this? तो inflationary condition में closing stock किस किधर higher होगा, FIFO में. Closing stock का value किधर higher होगा, FIFO में. Because FIFO में हमारे closing stock में क्या आएगा, latest purchases. ठीक है, cost of goods sold कहां पे higher होगा under inflationary condition, LIFO. Because LIFO में last in is always at a higher price, and decreasing prices में it will be reverse. When it is decreasing prices, what will happen, latest purchases are at lower prices, so inventory value will be higher under the LIFO method and cost of goods sold will be higher under the FIFO method. Are you clear about it, decreasing? हाँ, prices जा सकते हैं like ascending या descending order में होगा, always नहीं, price haphazardly रहेगा. बट अगर इन्फ्लेशनरी कंडीशन है तो क्या होगा, और अगर फॉलिंग प्राइजेस है तो क्या होगा, ये पता होना चाहिए. ठीक है, प्राइजेस में फ्लक्चुएट, बट अगर कोई इन्फ्लेशनरी इकोनॉमी है तो प्राइजेस हमेशा अपवर्ड ट्रेंड दिखाते हैं, कोई डिफ्लेशनरी इकोनॉमी है तो हमेशा डाउनवर्ड ट्रेंड दिखाएगा. तो हमें पता होना चाहिए ना कि कौन सा मेथड यूज करेंगे तो एंड रिजल्ट क्या आएगा. आर यू क्लियर, तो समझ में आ गया ना. तो फॉलिंग प्राइजेस में क्या होगा, अगर प्राइजेस फॉल हो रहे हैं तो लेटेस्ट परचेजेस आर एट लोअर प्राइजेस, तो फीफो में क्या होगा, द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री विल बी लो. लीफो में द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री विल बी हाई, बिकॉज लीफो में हम पुराना माल स्टॉक में लेते हैं. आर यू क्लियर अबाउट दिस.
चलो अभी इसके स्टोर लेजर किस तरह से बनाते हैं, लेट अस सी. वील यूज द सेम एग्जाम्पल जो हम लोगों ने वेटेड एवरेज के लिए लिया था ना, वापस लिखने की जरूरत नहीं है, इतनी तुम्हारे लोगों की एनर्जी बचाते हैं. ठीक है, अभी फॉर्मेट भी सेम ही है, लेट अस सी हाउ डू वी डू दैट. ठीक है, सो अभी यूजिंग द सेम एग्जाम्पल विच वी यूज अंडर द वेटेड एवरेज मेथड, लेट अस डू दिस. ठीक है, सो वहां पे फर्स्ट डेट क्या था, फर्स्ट अप्रैल 2017. व्हाट वाज द डेट, फर्स्ट अप्रैल 2017. क्वांटिटी कितना था ओपनिंग, 3000 यूनिट्स एट द रेट 10, मतलब 30,000. ठीक है, इसके बाद आई थिंक 1000 यूनिट्स परचेज किए थे ना. व्हाट वाज द डेट, 2nd अप्रैल 2017, 1000 यूनिट्स एट द रेट 12, दैट इज 12,000. अभी वेट, यहां तक पहुंचो सब कोई, फिर वेट करो. ओपनिंग स्टॉक लिख दिया और हमने जो नया परचेज किया वो भी लिख दिया. अभी क्वांटिटी मत लिखना बैलेंस कॉलम में. एवरीवन डन. अभी देखो यहां पे तो हमें हिसाब रखना पड़ेगा ना, कौन सा पहले आया था, कौन सा बाद में आया था. सो देखो स्टॉक को किस तरह से लिखेंगे. यहां पे वील राइट 3000 एट द रेट 10, 30,000, 1000 एट द रेट 12,000. राइट, दिस इज हाउ वी विल राइट दिस. आर यू क्लियर अबाउट इट. दोनों सेपरेट लॉट्स मेंटेन करेंगे. क्या करेंगे, दोनों सेपरेट लॉट मेंटेन करेंगे. करेक्ट. अभी इसके बाद नेक्स्ट क्या हो रहा है, व्हाट इज द डेट, 5th अप्रैल. व्हाट आर वी डूइंग, इशूइंग हाउ मेनी यूनिट्स, 1000 यूनिट्स. व्हाट इज द मेथड, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. कौन से लॉट में से लेंगे, 3000 के 1000, फर्स्ट, बिकॉज फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. सो कौन सा लॉट फर्स्ट है हमारा, 3000. तो 3000 में से हम 1000 यूनिट्स कंज्यूम करेंगे. राइट, सो यहां पे वील राइट 1000. रेट कौन सा लेंगे, 10. कितना वैल्यू, 10,000. राइट, 1000 एट द रेट ऑफ 10, कितना, 10,000. व्हाई डिड वी डू दिस, बिकॉज वी आर फॉलोइंग FIFO. कौन सा लॉट पहले यूज करेंगे, फर्स्ट. ये सबसे पुराना था, ओपनिंग था, फिर ये खरीदा था. आई यू क्लियर अबाउट इट. सो जो ओपनिंग का था उसमें से यूज करेंगे, बिकॉज 1000 से पहले हमने 3000 खरीदा था. तो अभी देखो 3000 में से कितना गया, 3000 में से कितना चला गया, 1000. क्यों 3000 में से गया, बिकॉज दैट वॉज द फर्स्ट लॉट. सो कितना बचा इसमें से, व्हाट इज द रेट, 10, 20. अभी 1000 वाला लॉट तो ऐसे ही पड़ा है, 12, दिस इज 12,000. कौन सा सम करें, इफ somebody has confusion which question are we using, then we are using this question, जिससे हम लोगों ने वेटेड एवरेज का स्टोर्स लेजर बनाया था,
वो सेम क्वेश्चन यूज कर रहे हैं. आर यू क्लियर अबाउट इट? तीनों मेथड में कैसे वैल्यूएशन डिफरेंस आता है वो भी पता चल जाएगा, राइट? सो लेट्स लुक एट द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट क्या है, 10th को परचेज कर रहे हैं 2000 यूनिट्स. सो 10th अप्रैल को 2000, व्हाट इज द रेट? 15 आई गेस ना, सो 30,000. अभी देखो कैसे लिखेंगे यहाँ पे, 2000 एट द रेट 10, 1000 एट द रेट 12 एंड 2000 एट द रेट 50. सो दिस इज 20, दिस इज 12 एंड दिस इज 30, राइट? नेक्स्ट क्या है ट्रांजैक्शन? इशू. कितना इशू कर रहे हैं? 500. कौन से लॉट में से इशू करेंगे? फर्स्ट लॉट कौन सा है? 2000. मतलब ये 2000 वाले में से 500 इशू करना पड़ेगा. सो यहाँ पे इशू में डेट कौन सा है? 12th अप्रैल 17. 500 यूनिट्स, व्हाट इज द रेट? 10. कितना हो गया? 5000. अभी 2000 में से कितना चला गया? 500. कितना बचा? 1500. व्हाट इज द रेट? 10. कितना? 20,000. फिर यहाँ पे 1000, 12,000 एंड यहाँ पे 2000, 15, 3000. राइट? अच्छा, दिस विल नॉट बी 20 ना, दिस विल बी 15. क्लियर? इसके बाद कितना इशू हो रहा है? एक काम करते हैं, 1000 मत करो उसको, कर दिए मत करो, 1700 करो. 1700 इशूड, 1700, राइट? यहाँ पे डेट कौन सा है? 15/4/2017. नीचे लिख लो इशूड 1700, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे बाद में. इशूड 1700. हमने चेंज कर दिया क्वेश्चन को, क्या किया हमने? 1000 के जगह 1700 इशू किया. कहां से इशू होगा? फर्स्ट लॉट में से 1500, सेकेंड लॉट में से 200, राइट? फर्स्ट लॉट में से 1500, सेकेंड लॉट में से 200. तो इशू को किस तरह से लिखेंगे? वील से 1500 एट द रेट 10, 200 एट द रेट 12. सो दिस इज 15,000 एंड दिस इज 2400. एवरीवन क्लियर? 1500 एग्जॉस्ट हो गया तो फिर उसके बाद वाले लॉट में से लिया, ठीक है? सो 1000 में से कितना चला गया? 200. देखो 1500 वाला लॉट तो पूरा एग्जॉस्ट, नाउ देयर इज नथिंग लेफ्ट इन द 1500 वाला लॉट. तो कौन सा लॉट बचा? 1000 वाला. 1000 में से कितना यूज कर लिया? 200. तो कितना बचा स्टॉक में? 800 एट द रेट 12 एंड 2000 एट द रेट 15. सो 8 × 12 कितना होता है? 9600 एंड दिस इज 30,000. इसके बाद भी कुछ है क्या ट्रांजैक्शन? परचेज का है. व्हाट इज द डेट? 20th. हाउ मच हैव वी परचेज्ड? 3000 यूनिट्स एट द रेट 20 पर यूनिट, दैट इज 60. तो यहाँ पे कैसे लिखेंगे? 800, 2000 एंड 3000. टोटल कितना हो गया? 5800. दिस इज 12, 15, 20. सो 9600, 30,000 एंड 60,000. टोटल कितना? 99,600. ये क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा? क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है? रिसीट को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा? परचेज. इश्यूज को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा? सीओजीएस, राइट?
कर ही लो ना, बता दो मेरे को क्या वैल्यू है, तुम लोग तो फटाफट करते हो सब. दिस इज 6000 राइट एंड दिस इज 92000. 92 आ रहा है क्या? नहीं, 1,02,000, सॉरी 1,02,000. यहाँ पे इशू कितना कर रहे हैं? 1,000, 1,500, 3,200. वैल्यू कितना है इशू का? 10,000 + 5,000 + 15,000 + 2,400 कितना? 32,400. एब्सोल्युटली क्लियर? अभी फटाफट लीफो मेथड से बनाते हैं इसको. एवरीवन डन? अंडरस्टूड? क्या करना है? फीफो, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. तो इशू हमेशा सबसे पहले वाले लॉट में से करेंगे राइट. एवरीवन डन विद दिस? शुड वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन? Right, so next one is stores ledger under LIFO. Right, so we start on with the ledger under the LIFO method. 1/4/2017 we have a balance of 3000 units at the rate 10 per unit. सबने format बना लिया है ना? साथ साथ करो. If anybody is still doing it, if somebody is still doing it, please ask me to wait. साथ में करेंगे. Done? Everyone, सबका हो गया ना? अभी स्टार्ट करते हैं. तो फिर नेक्स्ट सेकेंड फॉर 2017, 1000 यूनिट एट 12 कितना हो गया? 12,000. तो अगेन सेपरेट लॉट्स मेंटेन करेंगे. 3,000 × 10 एंड 1,000 × 12. तो दिस इज दी स्टॉक एज ऑन दिस डेट. नेक्स्ट फिर क्या हो रहा है? वी आर इशूइंग राइट. सो 5/4/2017 हाउ मच आर वी इशूइंग? 1000. किस में से जाएगा? लास्ट इन फर्स्ट आउट. लास्ट कौन सा आया था? ये 1000. तो इसमें से जाएगा ना. सो 1000 × 12 12,000. क्लोजिंग स्टॉक कितना बचा? 3,000 × 10 विच इज 30,000. ठीक है. अभी नेक्स्ट डेट पे क्या हो रहा है? फिर परचेज कर रहे हैं राइट. सो 10/4/2017 को परचेज कर रहे हैं कितना? 2000 यूनिट्स एट द रेट 15,30,000. सो अगेन यहाँ पे 3,000 × 10 2,000 × 15.
सो इस डेट पे कितना 60,000 का स्टॉक है, 30 प्लस 30, गॉट इट। अभी इसके बाद क्या करेंगे, इशू करेंगे। सो 12th 4 2017 कितने यूनिट्स इशू कर रहे हैं, 500। कौन से लॉट में से करेंगे, 2000, बिकॉज दिस इज द लेटेस्ट लॉट। सो 500 इंटू 15, राइट, सो 500 इंटू 15 कितना, 7500। सो अभी देखो बचा क्या, 3000 वाला लॉट तो ऐसे का ऐसा ही पड़ा रहा है, और ये 2000 में से कितना चला गया, 500। सो व्हाट आर वी लेफ्ट विथ, 1500 एट द रेट 15, सो दिस इज 22500, गॉट इट, दिस इज 22500। इसके बाद क्या हो रहा है, इशू 15/4/2017 कितने यूनिट्स इशू कर रहे हैं, 1700, जो चेंज किया था उसी को फॉलो करेंगे, कितने इशू कर रहे हैं, 1700, राइट। सो अभी 1700 कहां से जाएगा, पहला 1500 जाएगा यहां से, फिर 200 जाएगा फ्रॉम द फर्स्ट लॉट। आई यू क्लियर अबाउट इट, पहला 1500 फ्रॉम द लास्ट वन, उसके बाद फ्रॉम द अर्लियर वन। सो किस तरह से लिखेंगे यहां पे, वी विल से 1500 इंटू 15, 200 इंटू 10, राइट। सो यहां पे 22500 एंड दिस इज 2000, एब्सोल्यूटली क्लियर अबाउट दिस, 100%, कोई डाउट नहीं। सो ये देखो 1500 वाला लॉट तो पूरा चला गया, 3000 में से कितना चला गया, 200, बचा कितना, 2800, रेट कितना 10, वैल्यू कितना 28,000, गॉट इट। इसके बाद क्या कर रहे हैं हम, 20th 4 2017 को परचेस कर रहे हैं, कितना परचेस कर रहे हैं, 3000 यूनिट्स एट द रेट 20, 60,000 का गुड्स परचेस कर रहे हैं, क्लोजिंग स्टॉक में 2800 इंटू 10, 28,000, 3000 इंटू 20 विच इज 60,000, हाँ 15 को इशू 1700 है, लास्ट क्वेश्चन में भी तो चेंज किया था ना, 1700 ही लिया था हमने, डन, गॉट इट। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक, 5800 यूनिट्स एंड दिस इज 88,000, रिसीट कितना है, वो तो सेम ही रहेगा जो लास्ट सम में था, कंजम्पशन का वैल्यू चेंज हो जाएगा, 3200 यूनिट्स कंज्यूम हो रहे हैं जिसका वैल्यू कितना है, 44,000, ठीक है। सो देखो यहां पे भी इंक्रीजिंग प्राइजेस थे ना, यहां पे भी क्या था, इंक्रीजिंग प्राइजेस, हर एक बार प्राइस बढ़ रहा था। सो देखो वैल्यू किस मेथड के अंदर ज्यादा आया, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू किस मेथड के अंदर ज्यादा आया, फीफो, फीफो में कितना वैल्यू है, 99,600, लीफो में कितना है, 88, कंजम्पशन किस में ज्यादा का है, लीफो, बिकॉज लास्ट वाला हम पहले कंज्यूम कर रहे थे और लास्ट वाले का दाम ज्यादा था, क्लियर, एब्सोल्यूटली। ठीक है, रेस्ट वील कंटिन्यू इन द नेक्स्ट क्लास।